5 रुपए में कौवा बिरयानी का हादसा आप लोगों ने तो मूवी में देख ही लिया होगा, मगर क्या दोस्तों आप सबको 10 रुपए में चिकन खाना है? तो चलिए मैं आप सबको ले चलता हूँ झारखंड के एक ऐसे स्ट्रीट फूड में जहाँ लोगों की लंबी कतारें लगती हैं और यहाँ चिकन के हर एक पीसेस, चाहे वो लेग पीस हो या फिर सिर्फ पैर हो, आपको 10 रुपए से 50 रुपए के अंदर में हर एक चीज मिलेगा और उसे अच्छी तरीके से फ्राई किया जाएगा और उसे गर्मा गर्म पत्ते के कटोरी में प्याज वगैरह मार करके आपको सर्व किया जाएगा। और वो गर्मा गर्म चीज खा करके आप बस एक ही बात अपने दिल से कहेंगे, वाह बहुत लजीज है।